तो भाई लोग सर्विस कराने के लिए आ गए हैं और पर्ची मिली अपने आपको कौन से नंबर की, ये 30 या 32 आई डोंट नो। तो चलते हैं, पता नहीं गाड़ी धुलने भी चली गई तो देखते हैं, क्योंकि मैंने यहाँ पार्क की थी वो नहीं है। ठीक है, अच्छा धो रहा है। अरे हाई हो धोआ तो ना, भैया जी धो रहे हैं। अपना यूट्यूब स्टार्ट किए हैं, अपना थोड़ा दिखा दीजिए। ये है जो मेरी गाड़ी धो रहे हैं, सुंदर हो गई ना। पटना गए थे घूमने के लिए, एकदम कचरेदार हो गई। करिए तो धुल जाए, उसके बाद फिर आगे की सर्विस कराते हैं। धुल गई। थोड़ी देर में दे दें, कोई दिक्कत? थोड़ी देर में दे दें, कोई दिक्कत? हाल है ना, पता नहीं। हो गया साफ सुथरा। ठीक है, किलोमीटर्स इतनी मैंने चला ली और मैं गया था वहाँ पटना के राइड पर, तो उसी के बाद से सर्विस नहीं हुई थी, जो अब हो गई है। तो मिलते हैं थोड़ी देर में। पानी अभी गिर जाए, सूख जाए तो फिर गाड़ी आएगी। अब आ गई, अब न्यू लगने लगी फोटो वोटो। तो भाई लोग गाड़ी का सूख गया पानी, अब इसको ले चलते हैं अंदर और फिर कराते हैं सर्विस। तो आगे का आप लोग को दिखाते हैं, ठीक है। टायर खुल गया। Purchasing a mobile washer, this by this card. ना निकल गया ये ना। अब मेरा जो आईराइड का सिस्टम ख़त्म कर दिए, आज पेड सर्विस करा रहा है। ना बनवाए क्या करो, अब ना चलाई।
थक गेली चलाओ चलाओ देख रहे के भैया आई ओसरो वाला ना भैया 900 मिल रहा था ना वो अच्छा 900 ml इंजन ऑयल वो आप कर लीजिएगा ना तो अकेले गाड़ी नहीं चलाते। अरे अपना चला के देख लीजिएगा उस अकेले हम ना बैठने वाला है तब फिर किसी और को दे दीजिएगा। चला के देखने में पता नहीं कहाँ चला जा रहा है इनको कोई बात नहीं आप नहीं जाना चाहते हैं तो उनको भेज दीजिएगा या तो और क्या कर सकते हैं हम। नहीं गाड़ी आप नहीं जाएंगे कोई बात नहीं हमें नहीं जाना आप देख लीजिए आपको क्या आपका प्रॉब्लम कैसा है सही कर दीजिए जो भी है। और अगर जैसे ये प्रॉब्लम होगा ब्रेक व्रेक ये अपना देख लीजिएगा अपने हिसाब से उसके लिए तो आप हैं ही जानकार। ओहो अभी हल्का हल्का हाँ अब ठीक है। इससे भी लाउड होता है अच्छा 1 मिनट रुकिए तो ठीक है। पहले इसको दबा के बजाते थे तो हम धीरे बजता था ऐसा नहीं हो सकता जैसे हम इसको दबा के भी बजा रहे हैं तो तेजी बजे दबाया तो जाता है मालूम है। जैसे कोई सामने से गाड़ी आ रही है नहीं उसको समझ में आ रहा तो बजा दबाएंगे ना पता है हमें दोनों साथ में क्या करने के लिए यूज करेंगे। अरे सब इतने इतने चूतिया पड़े हुए थे ना एकदम ड्राइविंग में थक गए। अट्ठो मेरा ये 2-3 गियरों पे जब ये प्रॉब्लम कर रहा है थोड़ा चला के आप देख लीजिए। हाँ यही चीज़ मेरा नहीं बज रहा यही चीज़ अब स्टार्ट हो जाएगा। कभी हो रहा है कभी नहीं हो रहा एकदम मतलब बहुत ज़्यादा हमको इरिटेट होगा इससे। इसको आप बना दीजिए कर दीजिए ले रहा गोइंग फॉर अ राइड टेस्ट राइड फीलिंग है एयर सर्विस डन हो गई। ये है मेरा इनवॉइस तो इस पे लिखा है कितना आया है 570 रुपये। ठीक है इसमें क्या क्या लगा एक इंजन ऑयल हुआ होगा ठीक है 245 रुपये का इंजन ऑयल है मे बी हाँ 235 का इंजन ऑयल है और 5-5 रुपये के 2 वॉशर हैं और पेड सर्विस 324 रुपये 50 पैसे टोटल आया 570 रुपये। और ये है मेरी गड्डी ठीक बढ़िया डन सब कंप्लीट। अब चल रहे हैं बैक टू होम। लपक रही है एकदम 6 साल बाद भी। और ये है मैं बैग इधर रख दूँ ओह माय गॉड। और ये है मेरा हेलमेट। इसका रिव्यू चाहिए तो आप लोग कमेंट कर देना ज़रूर बना देंगे। वैसे बहुत ही मस्त हेलमेट है बढ़िया है ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए टाटा बाय सी यू टेक केयर। रोलिंग माई टैंकी तो भाई साहब ही गए पूछने के लिए देखते हैं
क्या हिसाब किताब बनता है उनका। बाकी ये है मीटर, रिकॉर्ड कर लिया जाएगा। बाकी सीन तो बढ़िया है। सर्विस गाड़ी हो गई, चमक रही है लपालप। ये तो पुराना हो गया है इसलिए ऐसा। बाकी तेल अभी इतना है मेरे गाड़ी में, इतना। ओके, बाकी देखते हैं। डालिए तेल। ठीक है, हो गया ना भैया? फिर क्या हो गया? क्या किनारे से ये क्या है? तो ये मेरी दूसरी की है जो इसी में बिल्ड कर देता हूँ, किसी का है। और बाकी इस चीज़ में मैं ये टैप लगा देता हूँ क्योंकि मेरी जो की है वो चोट हो गई है। यू बेटर अंडरस्टैंड। तो ये अलग से है, तो मैं अलग से बता दे रहा हूँ। चलते हैं। बैक, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में गाइस। तो इसका ये स्टार्टिंग का प्रॉब्लम हो गया था, इशू जो आप लोगों ने पिछले वीडियो में देखा होगा। जैसे कि ये स्टार्ट नहीं हो रहा था गियर पे, तो उसका ये चीज़ क्लच स्विच कुछ है क्या का नाम, ये चीज़ ख़राब हो गया था। तो इसी को लगेगा तो ये सही हो जाएगा। 25 रुपये का है, ठीक है, लगवा लेते हैं, यही लगेगा। चेक कर ले रहे हैं, इस चीज़ को रख दें। ओके, तो ये डीजल लिया मैंने, घर बन रहा ना, काम है। अब सेल्फ ट्राई करके देख लेते हैं। ठीक है, काम हो रहा है। ओके, तो वर्क इज़ डन। ठीक है, काम कर रहा है, चलते हैं। फिटिंग अ न्यू टायर। हमें इसमें ट्यूबलेस लग जाता, ट्यूबलेस लग जाता। चलिए, आओ ब्रो।